तो यार कैसे आपको मैं ऊपर फोटो दिखाऊंगा, तो कैसे आपको बताना है जी कौन सी स्नैक्स है जो आपने बचपन में बहुत खाया। तो सबसे पहले यार जे तो यार है अंकल चिप्स यार, ये ग्रीन वाला अंकल चिप्स है। अब है गाइस दूसरा है यार जे टिकटैक है यार, टिकटैक की जगह क्या कहते हैं, हाँ जी गाइस वही है। अब है गाइस तीसरी फोटो जे है यार, जे मुझे लग रहा है कुरकुरे हैं गाइस। तो गाइस ये चौथा है यार जे कटोरी क्या है। आपको अगर पता है जी क्या है कमेंट में जरूर से बताना, और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना।